मेरे सभी भाई बहनों से मेरा राम राम और नमस्ते। आज मैं बहुत ही अच्छा सा नुस्खा लाई हूँ। सर्दी खांसी हो जाती है उसके लिए। ऐसे सर्दी खांसी हमारे किसी भी मौसम में हो जाती है, लेकिन अभी ठंड की मौसम है तो इसको विशेष ध्यान देना जरूरी होता है। तो इसके लिए मेरे को चाहिए, आपको कैसे भी खांसी हो, ये तुलसी के पत्ते लिए हैं मैंने। 2 तरह का नुस्खा बताऊंगी आपको, ये हमारे बुजुर्गों ने मेरे को सिखाया। तुलसी के पत्ते आप 10-15 ले लीजिए, बड़े आदमियों के हिसाब से मैं बता रही हूँ। 10-15 तुलसी के पत्ते और 3 काली मिर्च मैंने कूट के रखी है। तो इसको मैं गरम कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने 1 गिलास पानी लिया है। पानी गरम चालू कर लेते हैं हम इसको, और ये पत्ते डाल देती हूँ। तुलसी के पत्ते 10-15 तुलसी के पत्ते ले लीजिए, इसमें डाल दीजिए। ताज़ा तुलसी के पत्ते, तुलसी तो हमारे सभी घरों में रहती है ताज़ा तोड़ के। और ये 3 गोल मिर्ची जो मैंने कूट ली है इसको डाल देती हूँ। और इसे मैं उबाल आने के बाद में 5 मिनट के लिए इसको धीमी ताव में कर दूँगी। अभी उबाल आ जाता है, फिर मैं इसके 5 मिनट में ये धीमे ताव में कर लेती हूँ। खांसी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये मैंने आंवला का पाउडर है, आंवले का पाउडर, और ये मेथी का पाउडर है, और ये हम शहद है। जब खांसी खूब हो जाती है तो फिर हम बेचैन हो जाते हैं, सबको, छोटे हो चाहे बड़े हो। तो ये घरेलू नुस्खा है। और ये आंवले का पाउडर और मेथी का पाउडर हम दोनों बराबर मिलाएंगे, दोनों बराबर मात्रा में किसी बर्तन में मिला के रख दिए। और ये हमें पाउडर दोनों का आयुर्वेदिक दुकान में हमें आराम से मिल जाता है। ये मैं मिक्स कर लेती हूँ, दोनों को लेनी है सुबह और शाम को। इसको लेने के बाद में हम ठंडा पानी नहीं पिएंगे, गर्म पानी पिएंगे। ये मैंने मिला लिया है। ये बड़ों के हिसाब से बता रही हूँ, इतनी आधी चम्मच सुबह शाम 2 बार ले लें। इसमें डाला, और शहद आप अपने अनुसार कम बेशी कर सकते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। खांसी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये। इसके छोटे बड़े सभी इसे ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स हो गई। ये तो बड़ा, जो भी बड़े हैं, बुजुर्ग हैं या जो भी बड़े हों, और छोटे बच्चों को देना हो तो इसकी मात्रा आप कम कर दीजिए। और एकदम जो छोटा बच्चा होता है 6-7 महीने का, उसको आप ऐसे अंगली से निकाल के उसको चटा दीजिए, बस इतना उसके लिए काफ़ी है। ये ज़्यादा खांसी है तो आप इसको 2 बार ले सकते हैं, और इसको बना के आप रख दीजिए, कुछ भी इसका खराब नहीं होता। अब हमारा तुलसी भी तैयार हो गया है। इसको हम छान लेंगे, और छान के इसको आप पी लीजिए। तैयार हो गई हमारी तुलसी भी। बस मैंने 5 मिनट इसको गरम किया। 1 गिलास पानी डाला था, इतना सा 1 कप हो गया। इसको आप रात को, खांसी जब सर्दी जुकाम ज़्यादा हो जाती है तो इस तरह से उकाल के, या रात में आप पी के सो जाइए आराम से। ठंडा पानी नहीं पीना उस समय। अगर आपको प्यास जरूरी लगे तो आप थोड़ा सा गर्म पानी पी सकते हैं। तो इस तरह से आपको सर्दी और खांसी से बिल्कुल राहत मिलेगी अच्छे से। आप इसको लेकर देखिए, आपको आराम जरूर मिलेगा। अगर आप मेरे नए भाई बहन हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल बटन दबाएं, अपने विचार रखें। धन्यवाद। ये हमारे बुजुर्गों की बताई हुई है।